I'm in Sambalpur, Odisha, tracking the campaign trail of Union Minister Dharmendra Pradhan. The Sambalpur Lok Sabha constituency is one of the 21 Lok Sabha constituencies in Odisha and is situated in the western part of the state. The total population of Sambalpur is 1 million. 29.59% of the population lives in urban areas, while 70.41% is rural. Scheduled castes and scheduled tribes make up 18.43% and 34.12% of the total population respectively. 88.70% are Hindu, 8.13% are Muslim and 1.84% are Christian. In 2019, 8 lakh people qualified to vote, 76.41% turned up. Sambalpur is the fifth largest city in Odisha. It is located on the banks of the river Mahanadi. The city contains many temples, historic buildings and parks. It boasts of a number of educational institutions. Hirakud Dam, the longest earthen dam in the world and the largest artificial lake of Asia, is in Sambalpur. The economy of Sambalpur is dependent on trade. Forest products play an important role in the economy in terms of contribution to revenue and domestic product. The region is known for its vibrant culture. It's the home of the world-famous Sambalpuri saris. The folk Sambalpuri songs and dances have their own distinct identity and are known for their foot-tapping music. It was in 2019 that the BJP won for the first time the Sambalpur constituency. The BJP fielded Nitesh Gangadev, who won the seat with a margin of 9,162 votes, securing 4,73,770 votes. He defeated Nalini Kanta Pradhan of the BJD, who got 4,64,608 votes. This time around, the BJP has fielded Dharmendra Pradhan against the BJD's Pranab Das. Dharmendra Pradhan serves as the Minister of Education and Minister of Skill Development and Entrepreneurship in the Government of India. He has also been the Minister of Petroleum and Natural Gas and the Minister of Steel. He currently represents Madhya Pradesh in Rajya Sabha as a Member of Parliament. Earlier, he was a member of the 14th Lok Sabha. Pradhan is the son of Debendra Pradhan, who was also Minister of State in the Vajpayee government from 1999 to 2004. He was born on the 26th of June 1969 into the Khandeyat caste in Odisha state and hails from the city of Talcher. After serving in different positions in the BJP, he was elected to the Lok Sabha in 2004 from Deogar. He was also elected the member of Rajya Sabha for two terms each from Bihar and Madhya Pradesh. After serving in different positions in the BJP, Dharmendra Pradhan has been the longest serving minister for petroleum and natural gas in the history of independent India. He joined as the Minister of State, Independent Charge in 2014 and was later promoted to the cabinet rank in 2017. On 31st May 2019, he began his second consecutive tenure at the Ministry of Petroleum and Natural Gas. We arrive at the Hirakud Dam, located about 10 kilometers from Sambalpur city. Sambalpur Lok Sabha in Odisha is seeing a very interesting contest this time around. It's one of the important constituencies, of course, of Western Odisha. It's a very picturesque constituency as well, as you can see. The Hirakud famous dam, of course, is located within this constituency. It's a big tourist spot as well, particularly now, of course, with the Jharsuguda airport, which is very close, connecting this region of Odisha to the rest of the country. As far as politically speaking, it was won for the first time by the BJP in 2019. It's seen very close contests in both 2014 and 2019. 2014, it was the BJD that won. 2019, of course, the BJP. This time around, the BJP has changed their candidate. The sitting MP, Nitesh Gangadev's ticket has been cut. He's been replaced, of course, by prominent face of Odisha for the BJP and Union Minister Dharmendra Pradhan. He's locked in a contest with the Biju Janata Dal's
organization secretary Pranab Kumar Das, former MP Nagendra Pradhan, has been fielded by the Congress party. He switched from the BJD to the Congress party. He had won in 2014. So, of course, it's a heavyweight contest in Sambalpur this time around with prominent leaders from all three political parties in the fray. If we talk, of course, about the constituencies, it's even Stevens with the BJP on three of the Vidhan Sabhas. They have their MLAs. Five of the Vidhan Sabhas have MLAs from the BJD. Remember, Odisha, of course, is seeing concurrent elections of Vidhan Sabha and Lok Sabha taking place. So, of course, all the heavyweights in the fray, from the Chief Minister Naveen Patnaik campaigning here multiple times, to also, of course, the BJP President JP Nadda and the Prime Minister coming to the adjoining constituency as well. So Sambalpur going to witness, of course, a very interesting contest, very, very picturesque. As I was telling you, this is the Gandhi Minara, which is located here. And you can also see, of course, the Mahanadi River on this side as well, which my video journalist will show you. So very picturesque, of course. But right now, in the news, not for the tourists or the beautiful attractions, but all the politics that has been happening here on ground in this seat of Western Odisha. One of the 21, of course, that has become the most high-profile VIP seat this time around. Our next stop was the Gold Bazaar of Sambalpur to get the pulse of the people on the ground. Well, we're now in the Gold Bazaar of Sambalpur. हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि संबलपुर की जनता की पसंद इस बार कौन है. आर दे लाइकली टू गो टूवर्ड्स द बीजेडी और इज द बीजेपी गोइंग टू वंस अगेन रिटेन द सीट ऑफ संबलपुर. ये भी दिलचस्प है कि यहाँ विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव साथ में हो रहे हैं, तो क्या एक ही मन से दोनों लोकसभा और विधानसभा वोटर जिताएगा दोनों बीजेपी के कैंडिडेट्स को, या फिर इट्स गोइंग टू बी BJP in the Lok Sabha and BJD in the Vidhan Sabha, as we saw in certain seats in 2019. आइए कुछ लोगों से बातचीत करने की कोशिश करते हैं. भैया आप बताइए, आप तो काफी सुनते होंगे, यहाँ काफी लोग आते होंगे आपके दुकान जूस पीने के लिए. क्या माहौल है इस बार? BJD का माहौल है, BJP का माहौल है? BJP का. BJP का इस बार? आप बताइए सर. BJP. वजह क्या है? हम लोगों ने नेशनल में BJP भरा हुआ, इसी के लिए वजह. मोदी की वजह से कि धर्मेंद्र प्रधान की वजह से? दोनों के लिए, दोनों के लिए. आप बताइए साहब, क्या सुन रहे हैं आप इस बार, बीजेपी की बीजेडी? बीजेपी तो जीत के भी कुछ किया नहीं, 5 साल रहा, और बीजेडी का ही वोट देना चाहिए. आपके हिसाब से इस बार बीजेडी को मौका देना चाहिए? कुछ काम का नहीं. कुछ नहीं थे आपके सांसद? नहीं, कुछ भी नहीं. तो ये थे कुछ लोग. जी आप बताइए, आपकी क्या राय है, क्या इस बार माहौल यहाँ? बीजेडी. बीजेडी. बीजेडी खुश नहीं है बीजेपी सांसद से? नहीं, इससे पहले भी जयंत मिश्र को दे चुके थे, ऐसा कुछ लगा नहीं. ये कुछ लोगों की यहाँ राय है. आपसे पूछेंगे, क्या सुन रहे हैं आप यहाँ, बीजेडी या बीजेपी? यहाँ या लोग विधानसभा में किसी और को जिताएंगे, लोकसभा में किसी और को? यहाँ दोनों का मिक्सचर है. कांटे की टक्कर? दोनों का टक्कर है, दोनों आएंगे. एक नहीं आएगा, दो आएगा. कड़ा मुकाबला है. अच्छा, दोनों मुकाबला है. दिलचस्प है कि विधानसभा में कोई और हो सकता है, लोकसभा में कोई और हो सकता है. आप बताइए क्या लग रहा है इस बार, टक्कर है, मुकाबला है? टक्कर है. ओके, सो लेट्स ट्राई एंड स्पीक टू सम मोर पीपल हियर. लॉट ऑफ पीपल ऑफ कोर्स कम टू दिस बाजार. बहुत लोग आते हैं यहाँ अपने शॉपिंग के लिए. ये मेन मार्केट है यहाँ संबलपुर का. आपसे पूछेंगे भाई साहब, आप तो काफी सुनते होंगे यहाँ लोगों की राय, क्या क्या सुन रहे हैं इस बार, बीजेपी का माहौल या बीजेडी का? सर संबलपुर. सर दोनों का ही माहौल है. कांटे की टक्कर है इस बार? कांटे की टक्कर है सर इस बार. कांटे का टक्कर है दोनों का. मुकाबला है. यहाँ 5 साल काम हुआ है, विकास हुआ है? वैसे तो कुछ हुआ ही नहीं हुआ. बीजेपी के सांसद थे यहाँ, विकास जी के सांसद, बीजेपी ने बदल दिया उनको, धर्मेंद्र प्रधान को इस बार मौका दिया है. तो होगा कुछ, तो प्रधान के आने से कुछ होगा. कुछ होगा. और ये भी होता है यहाँ विधानसभा में और लोकसभा में अलग अलग लोगों को जिताया जाता है कभी कभार. मैडम आप क्या कहेंगे? हाँ, कुछ कहना. ओके, मैडम शर्मा रही हैं. तो कुछ और लोगों से बात करेंगे हम यहाँ. वी ट्राई एंड फाइंड आउट फ्रॉम मोर पीपल व्हाट द मूड इज ओवर हियर दिस टाइम अराउंड, और माहौल इस बार किसके फेवर में है. आप बताइए साहब, यहाँ फल खरीदने आए हैं आप, मगर फल जो है 4 जून को किसको मिलेगा, बीजेपी को बीजेडी को? क्या लग रहा है संबलपुर में क्या है? संबलपुर तो बीजेपी आएगा. बीजेपी
मोदी की वजह से या धर्मेंद्र प्रधान? वो धर्मेंद्र प्रधान आएगा। धर्मेंद्र प्रधान मजबूत है। आप बताइए साहब, क्या सुन रहे हैं आप? भैया क्या सुन रहे हैं आप आजकल आपकी दुकान पे? बीजेपी की ज्यादा सुन रहे हैं बीजेडी की? मैं बाहर गया था तो आज आया हूँ। आपकी राय क्या है, आपकी पसंद कौन है? बीजेपी आएगा। हाँ, मोदी सरकार आएगा, इस बार सरकार आएगा। चलिए चलिए कुछ और लोगों से बात करेंगे। वी ट्राई एंड फाइंड आउट फ्रॉम सम मोर पीपल। आप बताइए साहब, आप घूमने आए यहाँ, खरीदने आए कुछ? हाँ, बजा रहे हैं। बजा रहे हैं, बजा रहे हैं तो खरीदने आए कुछ। अच्छा बताइए, क्या क्या सुन रहे हैं आप यहाँ पे आजकल? बीजेडी सुन रहे हैं, बीजेपी सुन रहे हैं, संबलपुर में क्या होने वाला है? संबलपुर में बीजेपी आएगा। वजह क्या है? वो मोदी का अच्छा अच्छा काम हो रहा है, इसलिए बीजेपी आएगा, मोदी की वजह से। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक। इंटरेस्टिंग, अ लॉट ऑफ पीपल ऑफ कोर्स टॉकिंग अबाउट मोदी हियर। हम आपसे भी पूछेंगे क्या क्या सुन रहे हैं संबलपुर में, इस बार हवा किसकी तरफ है, बीजेडी बीजेपी? कुछ आदमी बोलते हैं बीजेडी, कुछ आदमी बोलते हैं बीजेडी, कोई बोलता है एमएलए आएगा बीजेपी का, और सेंट्रल में जाएगा बीजेपी, बीजेपी, ऐसा हवा है। विधानसभा में बीजेडी, सेंटर में बीजेपी, ऐसा है हवा। की पसंद क्या है? मेरा पसंद, हम का पसंद तो वही है, यहाँ हम लोग बीजेडी और वहाँ सेंट्रल में मोदी जी। अच्छा, नवीन चाहिए राज्य में, मोदी चाहिए केंद्र में, जो बात है हकीकत यही है। इस बार तो मोदी और नवीन एक दूसरे को काफी फिर मिल जाएंगे। पॉलिटिक्स में क्या है, पॉलिटिक्स में मिलना जुलना लगा है, झगड़ा पॉलिटिक्स में ये सब चलता है, लड़ाई झगड़ा, और फिर मना बात देखें दोनों मिल जाएंगे फिर दोनों दोस्त हो जाएंगे। हाँ भैया, क्या कह रहे थे आप, क्या सुन रहे हैं आप? मोदी जीतेगा, मोदी जीतेगा। आप मोदी पसंद है आपको? अच्छा, क्यों पसंद है? बहुत बहुत करता है हमारा, बहुत किया हमारे लिए। आपकी उम्र 18 हो गई? हाँ, 24 हो रहा है, 24। अरे वाह, तो वोट दोगे आप इस बार मोदी को? मोदी को पूरा जिताएंगे, देंगे नहीं जिताएंगे भैया। वेरी गुड, वेरी गुड। भाई साहब आप बताइए, आप तो बहुत सालों से वोट देते होंगे, क्या लग रहा है इस बार हवा किसकी तरफ है, बीजेडी बीजेपी? अभी बीजेपी का हवा चल रहा है, बीजेपी का हवा चल रहा है। आप भी बीजेपी चाहेंगे, खुश हैं मोदी से? हम लोग तो अभी नहीं, शुरू से। अच्छा, शुरू से पुराने मोदी के भक्त हो? हाँ, जब यहाँ जीतता नहीं था बीजेपी तब से। ओके, 19 में जीता पहली बार ना? जब हारे जीते हम बीजेपी से दूसरे को देते। आप बताइए क्या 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 रहे आपकी संबलपुर में, क्या माहौल है इस बार? संबलपुर में माहौल तो बहुत गर्म है, माहौल तो बहुत गर्म है, टक्कर है, टक्कर है, पूरा कांटे की टक्कर है। आपका आपकी पसंद क्या है, कौन है? पसंद तो साल का एक बार का, मतलब 5 साल में एक बार का फेस्टिवल, ये वाला पसंद अपने हिसाब से रखा जाता, बताया नहीं जाता है। सही बात है। विषय क्या है, मेन इशू यहाँ क्या है? मेन इशू तो डेवलप, जैसा होना चाहिए, डेवलप है नहीं अभी फिलहाल, मतलब परिवर्तन होना चाहिए, परिवर्तन होना चाहिए। चलिए आपने बोल भी दिया, हम समझ गए। तो दीज वर सम पीपल ऑफ कोर्स हु वर टॉकिंग विद अस, जो बता रहे थे पसंद उनकी, नापसंद उनकी। जी मैडम, आपसे पूछेंगे। अच्छा अच्छा अच्छा, महिलाएं शर्मा रही हैं, ये इंटरेस्टिंग है इस बार। चलिए एक और प्रयास करते हैं। मैडम क्या लग रहा है इस बार, बीजू जनता दल की बीजेपी, माहौल क्या है? सब उठा अच्छी, सबको अच्छा है, मगर आपका पसंद क्या है, नवीन की मोदी? दुईटा को पसंद। हां, दो ही तो, अच्छा दोनों पसंद हैं। ओके ओके। नेक्स्ट वी हेड टू द रैली ऑफ धर्मेंद्र प्रधान अमंगस्ट हंड्रेड्स ऑफ बीजेपी सपोर्टर्स। As the day gives way to evening, the crowd eagerly awaits for the union minister. And as he arrives, a big cheer runs through the ecstatic crowd. With the roadshow underway, BJP's Lok Sabha candidate is joined by the Chhattisgarh Deputy CM Vijay Sharma during this show of strength in Sambalpur. I met union minister and BJP Sambalpur candidate Dharmendra Pradhan's massive road show here. As you can see, of course, Dharmendra Pradhan is atop the truck there, and he is canvassing through the bazaar, through the main market areas here of his constituency. Dharmendra Pradhan, of course, using the road show to connect with voters. Of course, it's a show of strength by the BJP and their star face for Odisha. Dharmendra Pradhan, of course, relying on the support of women also here, who of course have been supporting the BJP. He's also hoping that this time he's able to win as many MLAs from Sambalpur and also from Western Odisha as is possible, because remember Odisha of course votes concurrently. You can see of course the visuals there.
of Mr. Pradhan. He's, remember, locked in a contest, of course, against the BJD's organization secretary. And you can, of course, see how the roadshow, of course, is traversing through the streets, different parts of the marketplace. He stops, calls a particular voter to, of course, connect with him and, of course, accepts garlands and blessings from them. We'll have to wait and watch how much of these crowds are actually able to translate into votes come the 4th of June. As the show continues amidst pomp and fanfare, we get a chance to speak with the man of the moment, Dharmendra Pradhan, on board his chariot. हम इस वक्त मौजूद हैं धर्मेंद्र प्रधान केंद्रीय मंत्री और संबलपुर बीजेपी प्रत्याशी के विशाल रोड शो में विभिन्न जगहों में जा रहे हैं पूरे उड़ीसा में घूम रहे हैं खास करके पश्चिम उड़ीसा में तमाम जगहों पर ताकत झोंक रहे हैं बीजेपी प्रत्याशियों के लिए सीधा उनसे बातचीत करते हैं प्रधान जी अगर हम बात करें तो पूरे उड़ीसा में और पश्चिम उड़ीसा में खास करके क्या माहौल आपको दिख रहा है पूरा उड़ीसा में मोदी लहर चल चुकी है पहला 4 लोकसभा के चुनाव हो चुका है 28 विधानसभा की पोलिंग भी हो गया है 4 के 4 लोकसभा भारतीय जनता पार्टी की झोली में आ रहा है और 28 में से 18 से 20 विधानसभा भारतीय जनता पार्टी जीतेगा प्रधानमंत्री जी ने निवेदन किया है उड़ीसा की जनता को एक बार बीजेपी को सेवा करने का मौका दिया जाए मेरे को लगता है कि उड़ीसा की जनता मन बनाया है मोदी जी को तीसरी बार तो प्रधानमंत्री करेगा ही उड़ीसा में भी मोदी जी की विजन से एक भाजपा की पहली सरकार बने उसके लिए भी मैंडेट देगी प्रधान जी मैं ये भी आपसे पूछूंगा कि आपके लिए कितना डबल जिम्मेदारी है खुद आप लड़ रहे हैं इस बार संबलपुर से इस बार राज्यसभा ही नहीं और आप मैदान में भी हैं हर प्रत्याशी को जिताने के लिए लोकसभा भी और विधानसभा भी देखिए जब मोदी जी हम लोगों की नेतृत्व कर रहे हैं उन्हीं की विजन को उन्हीं की वार्ता को जितने नीचे तक पहुंचाना चाहिए उस काम पे हम लोग लगे हैं मैं खुद चुनाव लड़ भी रहा हूं मेरे को जनता के आशीर्वाद मिल भी रहा है और प्रदेश की जनता इस बार बीजेपी के साथ आएगा मेरे जो साथी लड़ रहे हैं चुनाव पार्टी की प्रत्याशी लड़ रहे हैं उनके लिए भी मैं वोट मांगने के लिए राज्य में विभिन्न इलाके में जा रहा हूँ मेरे को बहुत सुखद अनुभव हो रहा है मेरे साथ हमारे छत्तीसगढ़ की डेप्यूटी CM विजय जी भी हैं हम सभी लोग भारतीय जनता पार्टी की जमीनी कार्यकर्ता सभी लोग ताकत झोंके हैं भारतीय जनता पार्टी को इस बार उड़ीसा में विजयी बनाना है अगर हम बात करें तो आपका विजन क्या है संबलपुर के लिए क्योंकि मैंने आपके तमाम स्पीचेस देखे हैं आपके इंटरव्यूज भी सुने हैं आप ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं संबलपुर के साथ सौतेलापन हुआ है आप ये क्यों मानते हैं BJD सरकार द्वारा पूरा पश्चिम उड़ीसा को मौजूदा सरकार अनदेखा किया है संबलपुर उसकी राजधानी है संबलपुर हो मैं आज बरगढ़ में हूँ बरगढ़ हो पद्मपुर हो झारसुगुड़ा हो या बलांगीर कलाहंडी सोनपुर बौद्ध ये जो इलाका है इसमें अपार संभावना है यहाँ की किसान बहुत मेहनत करते हैं ये धान की कटोरा है हमारा लेकिन यहाँ की जो विकास होनी चाहिए यहाँ की जो शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार की सुविधा इसमें राज्य सरकार अनदेखा किया है लोगों में काफ़ी नाराजगी है लोग इसकी इस बार उत्तर देने वाले हैं सर शायद यही आशंका की वजह से नवीन पटनायक भी यहीं से लड़ रहे हैं इस बार पश्चिम ही उन्होंने चुना है अपनी दूसरी सीट के लिए तो इससे फर्क नहीं पड़ेगा वो दोनों सीट में चुनाव हारेंगे दोनों सीट में हमने एक निवेदन किया था मुख्यमंत्री जी 24-25 साल सेवा कर चुके हैं वो बताए सही क्या दोनों जगह पे उनकी जो हिंजली काटू है वहाँ कितने लोग बाहर गए हैं काम करने के लिए गंजाम जिले के कितने लोग बाहर गए हैं काम करने के लिए बलांगीर जहाँ लड़ने आए हैं पिछले 25 साल से कौन से काम उन्होंने किया बलांगीर जिले के लिए जो लोगों की आस्था जीत पाए धर्मेंद्र प्रधान जी अब हम देख रहे हैं इस बार चुनाव भी गारंटीज की लड़ाई हो गई है मोदी की गारंटी जिसके बारे में आप बात करते हैं और BJD ने भी नवीन की गारंटी की घोषणा कर दी है तो मोदी की गारंटी में क्या खास है बाकी गारंटीज से देखिए धान की क्विंटल हम 3100 रुपया में खरीदेंगे हमारी पड़ोसी छत्तीसगढ़ में हमको जनता ने इसी मुद्दे पर आशीर्वाद दिया हमने वहाँ किया है यहाँ भी करेंगे हमने वृद्धा पेंशन को 3000 रुपया करने की संकल्प किया है हमने तेंदुपत्ता की
जो प्लकर है उनकी एक एक तेंदुपत्ते की बंच को अब 1.60 रुपये में खरीदा जाता है। हमने उनको वायदा किया है 2 रुपये में खरीदेंगे। हर एक गरीब को हम प्रधानमंत्री आवास योजना पहुंचाएंगे। हर एक गरीब के घर में प्रधानमंत्री सूर्य घर में फ्री में बिजली पहुंचाएंगे, एलपीजी चूल्हा देंगे, शौचालय बनाएंगे। 50,000 रुपया उड़ीसा की हर एक गरीब महिलाओं को हमने सुभद्रा योजना में देना है। वो बिना ये ऋण नहीं है, इसको उनको लौटाना नहीं है। एक पूंजी के नाते सरकार 1 टाइम ग्रांट उनको देने वाला है, उसमें महिलाओं के सशक्तिकरण होगा। ऐसे सारे वायदे हमने जनता के सामने रखा है। मगर बीजेडी कह रही है वो फ्री पावर दे देंगे। अभी भी तो पावर 24 साल के बाद जो 24 घंटा पावर ना दे पाए, ये कहेंगे फ्री पावर देने के लिए। अभी भी इस इलाके में किसी भी घर में जाइए, वहाँ पुराने बिल वसूलने का उन्होंने अत्याचार कर रहे हैं। अभी भी आज भी आज के दिन में भी उन्होंने 17 मई 2024 को भी बिजली विभाग लोगों पर अत्याचार कर रहा है। ये क्या फ्री पावर देंगे? उड़ीसा की कोयले से भारत की आधा इलाका आलोकित होती है, पावर पाती है। उड़ीसा में उद्योग को पावर नहीं है, उड़ीसा की किसानों को पावर नहीं है, उड़ीसा के घर में पावर नहीं है। पावर नहीं है तो फ्री देने का उनके वादा भी खो रहा, कोई कोई उसमें कोई दम नहीं है। मैं देख रहा हूँ बहुत प्यार आपको मिल रहा है, जन सैलाब यहाँ आ गया है आपके लिए, मगर और ये उड़िया लोग हैं, और आपने भी कहीं ना कहीं ये कहा है ये ओडिया वर्सेस नॉन ओडिया की लड़ाई बन गई है। क्यों आप मान रहे हैं कि पांड्यान साहब बाहरी हैं? क्योंकि उनके पार्टी वाले कहते हैं ही हैज़ बीन हियर सो लॉन्ग, तो वो ही इज़ फ्रॉम हियर ओनली। उनकी एक भी पार्टी का, उनके मुख्यमंत्री जी का उनके पक्ष में कोई बयान दिखा है? उनकी पार्टी का एक भी नेता का उनके पक्ष में बयान दिखा है? वो खुद अपना ढोल बजा रहे हैं, वो पागल हो चुके हैं। वो पीछे दरवाजे से आके सिंधी करके उड़ीसा की तिजोरी लूटना चाहते हैं। उड़ीसा की अस्मिता, उड़ीसा की सभ्यता को उनका कोई संपर्क नहीं है। ये बैकडोर से यहाँ आना चाहते हैं, वो अपने राज्य में जाए, हमें कोई आपत्ति नहीं है। यहाँ के संघर्ष करके ऊपर है, हमें आपत्ति नहीं है। आप असंवैधानिक काम करोगे, मुख्यमंत्री जी की कुछ व्यवस्था हो सकती है क्या? मुख्यमंत्री जी को 4.5 करोड़ उड़िया लोगों में एक भी उड़िया व्यक्ति नहीं मिला उनकी माइक पकड़ने के लिए, उनको मदद करने के लिए? और कहीं खुद प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि ये मेरा वारिस है? वो खुद कहे घूम रहे हैं कि मैं वारिस हूँ। उड़िया जनता बेवकूफ नहीं है। बहुत ही स्पिरिटेड कैंपेन है बीजेपी का इस बार, अलग कैंपेन है, मैं देख रहा हूँ जमीनी स्तर पर। पर वन थिंग इज सर, ये पहले क्यों नहीं शुरू हुआ? क्योंकि यू नो पहले ऐसा लग रहा था कि शायद आपका गठबंधन होगा जमीनी स्तर पर, तो बीजेपी कार्यकर्ता भी आपको लगता है लेट जागरूक हुआ, लेट अग्रेसिव हुआ बीजेडी के खिलाफ बिकॉज ऑफ दिस टॉक ऑफ अलायंस पॉसिबली? जो हम 2009 से यह संघर्ष जारी रखे हैं, यह कोई आज की बात नहीं है। आपको जैसे आंकना है वो आंकिए। हमारी ओर से कोई गठबंधन की ना सुझाव था, ना हमारी कोई मंशा था। जो गठबंधन के लिए उतावले हो रहे थे उनको पूछिए, वो हो रहे थे, हमने और बीजेपी कभी ऐसा विषय नहीं रखा था। उनको उत्तर देना वो क्यों उतावले हो रहे थे। हम तो उनकी गरीब विरोधी नीति, भ्रष्टाचार, उनकी नाकामपन के कारण जो नाराजगी हुई है जनता में, उसी को मुद्दा बनाए हुए हैं, उड़िया अस्मिता को मुद्दा बनाए हुए हैं। पानी मिलू नहीं, म्युनिसिपैलिटी में निर्वाचन हो नहीं, साफ सफाई हो नहीं, घर भी नहीं, ताले सरकार राज्य रहिबार लाभ को सरकार को बदलेगा कि नहीं कहो। The road show culminates with the BJP leaders addressing the crowds, reminding the voters of their promises. As the sun sets on an exciting day of campaigning in Sambalpur, all eyes are now on the voters. Will the support witnessed at the roadshow translate into a victory? Well, we will know on the 4th of June. And that's all we could pack in on this edition of the Road Stop from Sambalpur, Odisha, tracking Union Minister Dharmendra Pradhan. We'll meet you soon from another constituency with another candidate.